Hello students, in the last video we have seen about complementary angles and even practice set number 16 has also solved. Okay, now let us move to the next point. But before moving to the next point, here let us recall point is there. Okay, so let us see what is it. Let us recall. Observe the diagram. Here is the line AB. On the line AB point T is there, this point T. Okay, here sine of angle is shown. Okay. Now in 6th standard you all learn about these types of angle. When a straight line is there, such type of angle is called as straight angle. Okay, at the point T, and its measure is always 180 degrees. Okay, so let us see why here what is asked. T is a point on line AB. T is a point on line AB. Okay, what kind of angle is the angle? What kind of angle is angle ATB? Angle ATB, ये कौन से kind का angle है? Then it is straight angle. What is its measure? 180 degrees. Okay, remember this because this information is going to be useful here in this point. The name of the next point is supplementary angles. Okay, before going to the point, let us observe the diagram. Line ABC. Okay, means on line AC, point B is there. From the point B, ray is given out, BD, ABC, ray BD. Ray BD divides this angle into two parts. Okay, now we know that measure of this angle is 180 degrees. Okay, this angle gets divided into two angles. So, measure of this angle, which I have measured with the protractor, it is 60 degrees. Measure of this angle is 120 degrees. Okay. Now let us see what information is given. A line AC is shown in the figure alongside. Line AC is shown. A ray BD stands on it. Ray BD stands on it. How many angles are formed here? Then two angles are formed. Measure of angle ABD, this 120 degrees. Measure of angle DBC, it is 60 degrees. Then measure of angle ABD plus measure of angle DBC is equal to 120 plus 60, it is 180. Okay, so from this point what we have to learn? If the sum of the measures of two angles is 180 degrees, they are known as supplementary angles. Okay, तो ऐसे कौन से भी दो एंगल, अभी ये एक दूसरे से चिपके हुए हैं, these are called adjacent angles. Okay, यानी type में, लेकिन ऐसे या तो ऐसे नहीं तो सेपरेट भी है, देन ऑल्सो अगर उनका एडिशन अगर 180 डिग्री आता है तो देन सच एंगल्स आर कॉल्ड एज सप्लीमेंट्री एंगल्स. ओके, वंस अगेन आई रिवाइज दैट पॉइंट, द प्रीवियस पॉइंट कॉम्प्लीमेंट्री का. कॉम्प्लीमेंट्री में क्या था? इफ द सम ऑफ द मेजर्स ऑफ टू एंगल्स इज 90 डिग्री, दे आर कॉल्ड एज कॉम्प्लीमेंट्री एंगल्स. ओके, एंड हियर इफ द सम ऑफ द मेजर्स ऑफ द टू एंगल्स इज 180 डिग्री, दे आर नोन एज supplementary angles. So here angle ABD, this, and angle DBC, these are supplementary angles. Okay, let us move to the next point. Next point, as like complementary angle, here also say a solid example is given. One, observe the angles in the figure below and enter the proper number in the box. Two diagrams are shown, angle PQR whose measure is 110 degrees, angle MNT whose measure is 70 degrees. Okay, measure of angle PQR is 110 degrees, measure of angle MNT is equal to 70 degrees, measure of angle PQR plus MNT means 110 plus 70 means 180 degrees. So angle PQR and angle MNT are supplementary angles. Okay, here and again two solid examples are there. You are having the textbooks, go through the solid examples. Okay, and then only go for solving practice set number 17. Now let us see practice set number 17. What is question number 1? Write the measures of the supplements of the angles given below. Here how many are given? 7. Just humne complementary angles mein solve kiya tha question waise. Okay, lekin complementary mein kya kiya tha? Pehle angle ka measure plus dusre angle ka measure is equal to 90. Supplementary mein kya aayega? पहले एंगल का मेजर प्लस दूसरे एंगल का मेजर इज इक्वल टू 180 डिग्री. बाकी फर्क कुछ नहीं है. ओके, सॉल्व करते हैं.
Now your question is written. Now question number one. Write the measures of the supplements of the angles given below. Okay, means what here? May a measure of one angle is given 15 degree. Okay, हमें उसका जो supplementary angle है 15 degree का जो supplementary angle है उसका measure निकालना है. Okay, तो same method. Suppose supplementary angle में क्या होता है? दो angle की addition कितनी होती है? 180 degree. Okay, थोड़ा सा अलग method से सिखाता हूँ. ओके okay. पहले एंगल का मेजर कितना है? सपोज हमें एक्स, यानी हमें मालूम नहीं ना एक एंगल कौन सा है, तो एक्स. दूसरे एंगल का मेजर कितना है? यहां पर दिया है 15. ओके 15 डिग्री. ये हो गया इक्वेशन तैयार. सॉल्व द इक्वेशन एज वी हैव डन इट इन कॉम्प्लीमेंट्री एंगल्स. देयरफॉर एक्स को रहने दो इधर ही, ये प्लस 15 ले लो दो राइट साइड में, तो क्या बनेगा? x इज इक्वल टू 180 एंड दिस प्लस 15 बिकम्स माइनस 15. देयरफॉर x इज इक्वल टू 180 माइनस 15 मींस आंसर विल गेट 165. ओके दिस इज द मेजर ऑफ सप्लीमेंट्री एंगल ऑफ 15 डिग्री. लेट अस मूव टू द नेक्स्ट एग्जांपल, एग्जांपल नंबर टू. एग्जांपल नंबर टू इज 85 डिग्री गिवन, सेम मेथड. देयरफॉर x प्लस 85 डिग्री इज इक्वल टू 180 डिग्री. अब इसका मीनिंग तो समझ में आया होगा तुम लोगों को, दोनों एंगल का मेजर 180 डिग्री होना चाहिए, तभी तो उनको सप्लीमेंट्री बोलते हैं ना. तो एक एंगल का मेजर हमें मालूम नहीं है, एक एंगल का मेजर दिया है, दैट इज व्हाट वी हैव टेकन. ओके सॉल्व द इक्वेशन. तो x इज इक्वल टू 180 प्लस 85 विल बिकम माइनस 85. ओके सो देयरफॉर x इज इक्वल टू 95 डिग्री. राइट लेट अस मूव टू थर्ड एग्जांपल. एग्जांपल नंबर थ्री इज गिवन 120 डिग्री. ओके सो देयरफॉर x प्लस 120 डिग्री इज इक्वल टू 180 डिग्री. देयरफॉर x इज इक्वल टू 180 माइनस 120. सो देयरफॉर x इज इक्वल टू 180 माइनस 120 इट इज 60 डिग्री. ओके लेट अस मूव टू नेक्स्ट एग्जांपल, दैट इज एग्जांपल नंबर फोर. इट इज 37 डिग्री. 37 डिग्री. देयरफॉर x प्लस 37 डिग्री इज इक्वल टू 180 डिग्री. देयरफॉर x इज इक्वल टू 180 माइनस 37 डिग्री. x इज इक्वल टू 143 डिग्री. ओके इन दोनों का सब्ट्रैक्शन का आंसर कितना था? 143. लेट अस मूव टू एग्जांपल नंबर फाइव. इट इज 108 डिग्री. सेम मेथड, एक्स प्लस 108 डिग्री इज इक्वल टू 180. सो देयरफॉर एक्स इज इक्वल टू 180 माइनस 108. ओके सो देयरफॉर एक्स इज इक्वल टू आंसर मिलेगा 72 डिग्री. ओके move to the example number 6. It is 0 degree. 0 degree. So therefore x plus 0 degree is equal to 180 degree. Therefore x is equal to 180 degree minus 0 degree. Answer milega x is equal to 180 degree. Yani 0 degree ka jo supplementary angle hai wo kaun sa hoga? 180. देन एग्जाम्पल नंबर सेवन. इट इज ए डिग्री. लेटर दिया है, लेटर इन कॉम्प्लीमेंट्री में दिया था एक लेटर एक्स का. ओके हियर लेटर इज गिवन ए डिग्री. तो ठीक है, हमने एक एंगल हमने कंसिडर किया है एक्स, ये दूसरा एंगल दिया है उन्होंने ए, हम दोनों का एडिशन होता है 180 डिग्री. हमें किसका मेजर निकालना है? ए का, सॉरी एक्स का. सो एक्स इज इक्वल टू 180 प्लस ए बिकम्स माइनस ई. सो दिस इज व्हाट इज द आंसर. सो देयरफॉर एक्स इज इक्वल टू 180 माइनस ए एंड ब्रैकेट को डिग्री. दिस इज द आंसर. ओके नाउ लेट अस मूव टू क्वेश्चन नंबर टू. द मेजर ऑफ सम एंगल्स आर गिवन बिलो. यूज देम टू मेक पेयर्स ऑफ कॉम्प्लीमेंट्री एंड सप्लीमेंट्री एंगल्स. ओके हियर पेयर्स आर गिवन 1 2 3 4 5 6 7 8. ओके आई विल रीड इट.
60 degree, 75 degree, 30 degree, 0 degree, 90 degree, 15 degree, 150 degree, and 120 degree. I will write it in the notebook. Now here all pairs are written here. Angle B 60 and all this which I read earlier. Okay. Now we have to find out the pairs of complementary and supplementary angle. First we will find out the pairs of complementary angle. What is the meaning of complementary angle? Once again I revise it. दो एंगल का मेजर अगर 90 डिग्री होता है देन दे आर कॉल्ड एज कॉम्प्लीमेंट्री एंगल्स. तो अब इसमें से ढूंढो. ओके, दो एंगल का एडिशन कौन से दो एंगल का एडिशन आता है 90. देखो 1 2 मींस व्हाट? फर्स्ट पेयर एंगल बी एंड एंगल एन, ये हो गए पहली पेयर ऑफ कॉम्प्लीमेंट्री एंगल्स. सेकंड पेयर का ही मिल रही है क्या? एडिशन शुड बी 90, 0 degree, 90 degree. सो एंगल ई एंड एंगल वाई, दिस इज द सेकेंड पेयर ऑफ कॉम्प्लीमेंट्री. थर्ड पेयर का ही मिल रही है क्या? 90 एडिशन, 75 degree प्लस 15 degree. सो एंगल डी डी एंड एंगल एफ. और कहीं मिल रहा है क्या कि दोनों के एडिशन 90 हो सकती है? इस दिस ओवर दिस ओवर दिस ओवर दिस ओवर दिस ओवर 90, हाँ दिस ओवर. ओके, सो पेयर्स ऑफ कॉम्प्लीमेंट्री ओवर. टोटल हाउ मेनी पेयर्स वी गॉट? 3 पेयर्स. ओके, देन नेक्स्ट पेयर्स ऑफ सप्लीमेंट्री एंगल्स. अब सप्लीमेंट्री एंगल में दोनों का एडिशन कितना होना चाहिए? 180 डिग्री. ओके, तो ढूंढते हैं 180 डिग्री. 90, लेकिन उसके लिए दूसरा 90 चाहिए, नहीं है. 150 प्लस 30 होता है 180. सो एंगल एन एंड एंगल जे. सो पहला एंगल एन एंड एंगल जे, दिस इज द फर्स्ट पेयर ऑफ सप्लीमेंट्री एंगल. देन नंबर टू, 120 प्लस 60, ये दोनों का 120 प्लस 60. सो व्हाट इज इट? एंगल जी एंड एंगल एम, सॉरी बी. ओके, दिस इज द सेकेंड पेयर. और कहीं 180 का मिल रहा है क्या? नहीं मिल रहा है. ओके, सो हियर क्वेश्चन नंबर टू ओवर. लेट अस मूव टू क्वेश्चन नंबर थ्री. इन ट्राइंगल एक्स वाई जेड मेजर ऑफ एंगल वाई इज इक्वल टू 90 डिग्री, देन वट काइंड ऑफ पेयर डू एंगल एक्स एंड एंगल जेड मेक? वट इज गिवेन इन थर्ड क्वेश्चन? ट्राइंगल एक्स वाई जेड, ओके, इन दैट एंगल वाई मेजर्स 90 डिग्री, दिस इंफॉर्मेशन इज गिवन. क्वेश्चन पूछा है एक्स और जेड का रिलेशन क्या है. ओके, सो एक्स और जेड में कौन से टाइप की पेयर बनती है, दिस इज आस्क्ड. नाउ इन सिक्स स्टैंडर्ड इट वॉज एक्सप्लेन दैट द सम ऑफ द थ्री एंगल्स ऑफ अ ट्राइंगल इज 180 डिग्री. तीन एंगल की एडिशन कौन सा भी ट्राइंगल हो, ओके, मे बी इक्विलेटरल ट्राइंगल, आइसोसेलेस ट्राइंगल, स्केलियन ट्राइंगल, कौन सा भी हो, तीन एंगल की एडिशन कितनी होती है? 180 डिग्री. ओके, नाउ इन दिस मीन्स वॉट? एंगल एक्स प्लस एंगल वाई प्लस एंगल जेड इज इक्वल टू 180. दिस वी हैव लर्न इन सिक्स स्टैंडर्ड. ओके, नाउ इन दिस एग्जाम्पल मेजर ऑफ एंगल वाई इज गिवन 90 डिग्री. तो वाई का अगर मेजर 90 डिग्री है, ओके, देन एंगल एक्स प्लस 90 डिग्री प्लस एंगल जेड इज इक्वल टू 180 डिग्री. ओके, तो एंगल एक्स प्लस एंगल जेड कितना रहेगा? ये प्लस 90 हो गया माइनस 90. तो एंगल एक्स प्लस एंगल जेड कितना मेजर है? 90 डिग्री. ओके, दिस इज बाय कैलकुलेशन, ओरली भी करते हैं ना. ये तीनों की एडिशन कितनी है? 180 डिग्री. फ्रॉम दैट माइनस दिस 90, व्हाट इज रिमेनिंग? 90 डिग्री. तो 90 डिग्री ये दोनों का मेजर है. अगर दो एंगल का मेजर अगर 90 डिग्री है तो वो कौन सी पेयर होती है? कॉम्प्लीमेंट्री एंगल. ओके, सो एंगल एक्स प्लस एंगल वाई इज इक्वल टू 90 डिग्री, देयर फोर दे आर कॉम्प्लीमेंट्री एंगल्स.
That's all. Now move to question number 4. What is question number 4? The difference between the measures of two angles of a complementary pair is 40 degree. Find the measure of two angles. बहुत अच्छा क्वेश्चन है. डिफरेंस यानी फर्क. किसका फर्क? बिटवीन द मेजर्स ऑफ टू एंगल. दो एंगल है, उनका डिफरेंस कितना है? 40 डिग्री. लेकिन वो दो एंगल कैसे हैं? कॉम्प्लीमेंट्री. यानी उनका एडिशन लिया तो 90 डिग्री एंड सब्ट्रैक्शन लिया तो 40 डिग्री. ओके, टू कंडीशंस आर देयर. फाइंड द मेजर्स ऑफ टू एंगल्स. क्वेश्चन नंबर 4. ओके, व्हाट कंडीशंस आर गिवन? देयर टू एंगल्स. Two angles are complementary. Okay. और उनका difference क्या है? Difference is 40 degree. Okay. So let angles be x and y. Okay. हमें मालूम नहीं है angle कौन से क्या है. Let the angles be x and y. Now according to the first condition, two angles are complementary, यानी उनका addition क्या है? 90 degree. So therefore, angle x plus angle y is equal to 90 degree. Second condition, what is given? Difference is 40 degree. So angle x minus angle y is equal to 40 degree. अब ये जो दो equation है उनका addition करो. Okay. प्लस वाई माइनस वाई कैंसल सीच अदर. जैसे प्लस फाइव माइनस फाइव कैंसल सीच अदर. एक्स प्लस एक्स टू एक्स इज इक्वल टू 90 प्लस 40 130 डिग्री. ओके, सॉल्व द इक्वेशन. सो टू एक्स इज इक्वल टू 130. देयर फोर एक्स इज इक्वल टू 130 डिवाइडेड बाय 2. सो देयर फोर एक्स इज इक्वल टू 65 डिग्री. ओके, यहां पर हमें x की वैल्यू मिल गई. यानी मतलब क्या है कि एक एंगल का मेजर यहां मिल गया. सो मेजर ऑफ एंगल x इज इक्वल टू 65 डिग्री. तो दूसरे एंगल का मेजर क्या है? इसमें से कौन सा भी एक ले लो. ओके, सपोज वी आर टेकन दिस. नहीं तो यहां पर पता है भी है वो दोनों कॉम्प्लीमेंट्री एंगल से. सो देयर फोर एंगल एक्स प्लस एंगल वाई इज इक्वल टू 90 डिग्री. देयर फोर एंगल एक्स का मेजर कितना है? वी गॉट इट हियर, 65 डिग्री प्लस एंगल वाई इज इक्वल टू 90 डिग्री. देयर फोर एंगल वाई इज इक्वल टू 90 डिग्री. ये प्लस 65 का हो गया माइनस 65. सो देयर फोर एंगल वाई इज इक्वल टू, व्हाट इज द आंसर? 25 degree, right? So this is, these are the measures of two angles, 65 degree and 25 degree, right? Let us move to question number 5. Quadrilateral PTNM is a rectangle. Here figure is given. PTNM is a rectangle. Write the names of the pairs of supplementary angles. So इसमें सप्लीमेंट्री एंगल्स की कितनी पेयर है और दैट नेम्स वी हैव टू राइट. नाउ वी नो द प्रॉपर्टीज ऑफ रेक्टेंगल, दैट मेजर ऑफ ऑल द फोर एंगल्स इज 90 डिग्री. इज इट करेक्ट? और हमें क्या लिखना है? सप्लीमेंट्री एंगल्स की पेयर लिखनी है. ओके, तो पहली पेयर लिखते हैं दिस एंगल पी प्लस एंगल टी. एंगल पी एंड एंगल टी, ये हो गए पहली पेयर. सेकेंड पेयर दिस एंगल टी एंड एंगल एन. थर्ड पेयर वी राइट दिस एंगल एन एंड एंगल एम. फोर्थ पेयर वी राइट दिस एंगल एम एंड एंगल पी. नाउ वन मोर, टू मोर वी कैन राइट. दिस अपोजिट दिस मीन्स एंगल पी and angle N. That is also a supplementary pair, 90 plus 90, 180. Then this opposite, that is sixth pair, angle M
and angle T. So these are the total 6 pairs of supplementary angles. Now let us move to question number 6. If measure of angle A is equal to 70 degree, what is the measure of the supplement of the complement of angle A? Okay, एक एंगल है 70 डिग्री का, ओके उसका मेजर है 70 डिग्री, ओके तो हमें मेजर निकालना है दूसरे एंगल. अब कौन से दूसरे एंगल का? के सप्लीमेंट, किसका सप्लीमेंट्री एंगल? जो 70 डिग्री का कॉम्प्लीमेंट्री एंगल है उसका सप्लीमेंट्री एंगल. ओके समझ लो थोड़ा सा. ओके नाउ आई विल एक्सप्लेन ऑन द नोटबुक क्वेश्चन नंबर 6. ओके measure of angle A is given 70 degree. Okay, what is the question? अब इसका जो complementary angle है उसके supplementary angle का measure कितना है? Okay, in simple words now this. So therefore measure of complementary angle complementary angle of angle A is equal to what it will be? Angle A plus X is equal to 90 degree. So therefore 70 degree plus X is equal to 90 degree. Therefore X is equal to 90, this plus 70 becomes minus 70. Therefore X is equal to 20 degree. ये क्या मिला 20 degree? 20 degree ये complementary angle है. क्या ये कॉम्प्लीमेंट्री एंगल? ओके नाउ वी हैव टू फाइंड आउट द सप्लीमेंट्री एंगल ऑफ दिस. सो मेजर ऑफ सप्लीमेंट्री एंगल, सप्लीमेंट्री एंगल इज इक्वल टू 20 प्लस एक्स इज इक्वल टू, अब ये 180 आएगा इधर, सप्लीमेंट्री की अपीयर चाहिए ना 180. सो देयर फोर एक्स इज इक्वल टू 180 माइनस 20 is equal to 160 degree. Okay, so what is the measure of the complementary pair? Measure of complementary angle of angle A 20 degree and उसके supplementary की ये कितना है measure 160 degree. Now let us move to question number 7. If angle A and angle B are supplementary angles and measure of angle B is equal to x plus 20 degree, then what would be measure of angle A? So angle A ka measure kitna hai? Let us see in the notebook. Okay. Question number 7. What is given in the information? Angle A plus angle B, they are supplementary angle means they measure 180 degree. Okay. Now in this measure of angle B is given how much? X plus 20 degree. X plus 20 degree. Okay. Then we have to find out the measure of angle A. तो ठीक है इसमें ही लिखते हैं. Angle A का measure find out करना है. Plus B का measure कितना दिया है? X plus 20. X प्लस 20 और दोनों का एडिशन कितना है 180 डिग्री. सप्लीमेंट्री की पेयर है सो 180 डिग्री. ओके सो देयरफॉर एंगल ए का निकल, एंगल ए प्लस रिमूव द ब्रैकेट, X प्लस 20 इज इक्वल टू 180. सो देयरफॉर एंगल ए इज इक्वल टू 180. अभी ये पूरा के पूरा राइट साइड को ले लो. अभी x का साइन भी प्लस है एंड 20 का साइन भी प्लस है. अगर दोनों को अगर अपोजिट साइड में लेते तो दोनों भी निगेटिव हो जाएंगे, तो माइनस 20 एंड माइनस x. ओके ये लाइक टर्म से सॉल्व करो इनको. सो देयरफॉर एंगल A इज इक्वल टू 180 माइनस 20 160 एंड ये माइनस x. इसके आगे तो कुछ सॉल्व नहीं कर सकते, तो ये हो गया मेजर ऑफ एंगल A. सो देयरफॉर मेजर ऑफ एंगल A इज इक्वल टू 160 माइनस x डिग्री. ओके नाउ ऑन नेक्स्ट पेज सम पॉइंट्स आर गिवन बिफोर वी मूव टू द नेक्स्ट वीडियो. ओके व्हाट इज द क्वेश्चन? डिस्कस द फॉलोइंग स्टेटमेंट्स. यहां पर कुछ स्टेटमेंट्स दिए 6. इफ अ स्टेटमेंट इज राइट
give an example. And if it is wrong, state y. अगर statement correct है तो उसका example दे दो, statement wrong है तो उसका reason बोलना है. Okay? Here, two acute angles can make a pair of complementary angle. बना सकते हैं क्या? Suppose दो acute angle लेता हूं, 30 degree and 60 degree. हो गया ना acute angle. दोनों कॉम्प्लीमेंट्री की पेयर बना सकते हैं क्या? बनाते हैं ना, 30 प्लस 60 90 होती कॉम्प्लीमेंट्री की पेयर, सो इट इज करेक्ट. देन नंबर टू, टू राइट एंगल्स यानी 90-90 डिग्री के कैन मेक अ पेयर ऑफ कॉम्प्लीमेंट्री एंगल. होगी क्या? इज इट पॉसिबल? 90 डिग्री प्लस 90 डिग्री, आंसर भी 90 डिग्री, नॉट पॉसिबल. देन वन एक्यूट एंगल एंड वन ऑब्टूज एंगल. तो एग्जाम्पल लिया 60 डिग्री प्लस 120 डिग्री. क्या करना है उसका? कैन मेक अ पेयर ऑफ कॉम्प्लीमेंट्री एंगल. ऐसा हो सकता है क्या? 60 डिग्री प्लस 120 डिग्री उसका एडिशन 90 डिग्री, नेवर, नॉट पॉसिबल. ओके, लेट अस मूव टू द नेक्स्ट, फोर्थ वन. टू एक्यूट एंगल्स, दो एक्यूट एंगल है, कैन फॉर्म अ पेयर ऑफ सप्लीमेंट्री एंगल. सप्लीमेंट्री यानी 180 डिग्री एडिशन आना चाहिए. तो उसके लिए दोनों का मेजर कितना चाहिए? 90-90. लेकिन 90 डिग्री लेकिन वो तो एक्यूट एंगल नहीं होते, वो राइट एंगल होते हैं. सो दिस स्टेटमेंट इट इज नॉट पॉसिबल, रॉन्ग स्टेटमेंट इट इज. देन टू राइट एंगल्स कैन फॉर्म अ पेयर ऑफ सप्लीमेंट्री एंगल्स. दो राइट एंगल्स है 90 डिग्री प्लस 90 डिग्री, दे मेक अ पेयर ऑफ सप्लीमेंट्री यानी 180 डिग्री होता है. यस, इट इज पॉसिबल. देन कमिंग टू द लास्ट वन, वन एक्यूट एंगल एंड वन ऑब्टूज एंगल कैन फॉर्म अ पेयर ऑफ सप्लीमेंट्री एंगल. हो सकता है क्या? हो सकता है. 60 प्लस 120 देखो ना, एक एक्यूट एंगल एक ऑप्टिज एंगल, 180 डिग्री सप्लीमेंट्री की पेयर हो गई. नहीं तो एक्यूट एंगल ले लो 30 डिग्री प्लस ऑप्टिज एंगल ले लो 150 डिग्री, उनकी एडिशन 180 डिग्री, हो गई सप्लीमेंट्री की पेयर. यस, इट इज पॉसिबल. ओके, सो हियर आई विल वेट हियर नाउ. ओके, ड्यूरिंग नेक्स्ट वीडियो आई विल कम विद द न्यू पॉइंट दैट इज अपोजिट रेज. ओके, थैंक यू.